आज मैं यहीं अपने टेबल पे काम कर रही थी और हस्बैंड भी यहीं रूम में ही थे। तो ऐसे ही मैंने उनको जरा आवाज लगाई और उन्होंने कहा आगे से मैंने कुछ बोला नहीं और मैं अपना काम जैसे कर रही थी वो करती रही। और 10-15 सेकंड के बाद यूं ही कहते हैं कि आवाज लगाती है फिर आगे से कुछ बोलती ही नहीं। मैंने कहा मैंने कुछ बोलने के लिए थोड़ी ना आवाज लगाई थी, आवाज तो मैंने ऐसे ही लगाई थी। कभी कभी तुम भी लगा दिया करो, अच्छा लगता है। और ये बोल के मैंने उनकी तरफ जैसे ही देखा तो उनका रिएक्शन था पता नहीं क्या क्या बोलती रहती है। फिर मैंने उनको कहा कि देखो मैंने तुम्हें आवाज लगाई, तुमने जवाब दिया, तुम मुझे आवाज लगाओगे तो मैं भी जवाब दूंगी हाँ जी। लेकिन हमारे कहने या ना कहने से फर्क नहीं पड़ता, जो सच्चाई है वो है कि एक दिन ऐसा आएगा कि हम दोनों में से कोई एक आवाज लगाएगा लेकिन दूसरा जवाब देने के लिए वहां पे नहीं होगा। और ये जिंदगी की सबसे बड़ी सच्चाई है। इसलिए क्यों ना अभी आवाज और जवाब देने का मजा ले लिया जाए। ऐसा तो होता नहीं है कि घर में हम हर वक्त ही बात करते रहते हैं। तो जब भी ऐसा हो कि आधा एक घंटा हो गया है बात नहीं हुई है कोई, तो बीच बीच में कभी कभी आवाज दे दिया करो। और ऐसे ही सेम जब भी आपको कोई कॉल करता है, देखो कोई हमारी फिक्र करता है, हमें प्यार करता है, इसीलिए हमें कॉल करता है। तो कभी भी अपने आप को इतना बिजी मत करो कि आप उनका कॉल पिक ना कर सको। कभी कभी ठीक है हम बिजी भी होते हैं, हम उनको बाद में कॉल कर लेते हैं, लेकिन मैक्सिमम टाइम हमारी कोशिश यही होनी चाहिए कि कोई भी हमें बड़े प्यार से जब कॉल करके हमारा हाल चाल पूछता है तो हम उसका रिप्लाई जरूर करें, क्योंकि पता नहीं कब किसके नंबर से कॉल आना बंद हो जाए। क्योंकि लाइफ बहुत अनप्रेडिक्टेबल है, आप प्रेडिक्ट ही नहीं कर सकते कि अगले ही पल क्या हो जाएगा। सो स्टे कनेक्टेड और हमेशा याद रखें कि हर पल वैल्यूएबल है।